আজ কৌশিকে আবাসা দিনের উদ্বোধন হলো কালীর মন্দির এবং সঙ্গে আয়োজন করা হয়েছে রক্তদান শিবিরেরও অবশ্য জিবির ফাঁড়ির ওসির নেতৃত্বে এই উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে বলে জানা গেছে এদিন মোট চুয়াত্তর জন পুলিশ ও এলাকাবাসী মিলে স্বেচ্ছায় রক্তদানে অংশগ্রহণ করেছেন উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে কালী মন্দিরে রক্তদান উদ্বোধন করেন পশ্চিম জেলার জেলা পুলিশ সুপার নমিত পাঠক সঙ্গে ছিলেন এডিশনাল এসপি ধ্রুবনাথ জিবি থানার ওসি রাজু বৈদ্যসহ এলাকার বিশিষ্ট ব্যক্তিরা গোটা বিষয় নিয়ে কি জানানো হয়েছে পশ্চিম জেলার পুলিশ সুপার নমিত के के तरीके से मंदिर उद्घाटन के, के साथ साथ एक रक्तदान शिविर भी आयोजित किया गया है और जैसे कि जो साहब है उन्होंने पहले बोला कि रक्तदान जो है सिर्फ एक दान नहीं ये महादान नहीं ये जीवन दान है आप किसी की जीवन जो है कोई मुसीबत में पड़ा आदमी है एंड उसको बचाने के लिए जो आपने आज जो लोगों ने दान किया है उससे आप नॉट ओनली यू कैन सेव लाइफ बट इससे बड़ा दान कोई कुछ कर नहीं सकते आप किसी की पैसे से मदद करते हैं तो वो टेम्पररी रहेगी बट इन डायर नीड वेथ somebody इज इन द हॉस्पिटल एंड ही नीड्स दैट ब्लड तो वो देने से हम कई जानों को बचा सकते हैं और उसके अलावा रक्तदान जो है उसमें जैसे डॉक्टर साहब ने बताया हमें तो उसके डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स बहुत चीज़ों के लिए हम यूज कर सकते हैं मेरे को खुद बीच में एक बार डेंगू हुआ था तो उसमें प्लेटिवी बहुत कमी हो जाती है तो ये सब चीजें कि बहुत बीमारियां हैं और ये आप जो तो दान कर रहे हैं इससे कई लाइफ को आप सेव कर सकते हैं और जैसे कि अभी हमने अंदर शिविर में भी देखा तो कई लोग हैं जिन्होंने एक बार दो बार नहीं जिन्होंने एक उनमें से एक व्यक्ति तीस बार ब्लड डोनेट किया है एक व्यक्ति ने बारह बार तेरह बार ऐसे व्यक्ति बहुत लोगों ने রক্তদানের মতো মহৎ দান অন্য কিছু হতেই পারে না যে কথায় আজ বললেন পশ্চিম জেলার পুলিশ সুপার সঙ্গে আছে কালী মন্দির উদ্বোধন উদ্বোধনকে কেন্দ্র করে যে রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয় তারও ভরসী প্রশংসা করেন এদিন তিনি